ऐसे जानवर जो आंखों के सामने होते हुए भी नहीं दिखते। नंबर 1, कैटरपिलर। अगर आप इस वीडियो को ध्यान से देखो तो आपको पत्ते के ऊपर कुछ दिखाई देगा। असल में ये कैटरपिलर है, जिसका कलर बैकग्राउंड के साथ इस तरह मैच हो गया कि अगर ये ना हिले तो आपको कभी ना दिखे। ये हैरतअंगेज सलाहियत इसे शिकारियों से बचाती है, जिससे ये आराम से पत्ते में छिप जाते हैं। नंबर 2, येलो बॉल पाइथन। वैसे तो ये सांप पाइथन की प्रजाति है, लेकिन इसके जिस्म पर बने पीले और काले निशानों की वजह से अगर आप इसे केले के साथ रख दें तो इसे कोई पहचान नहीं पाएगा। इस सांप का कलर केले से इतना मिलता जुलता है कि ये आसानी से किसी भी इंसान को बेवकूफ बना सकता है। नंबर 3,